हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, एक बात तो मान लो, धुरंधर 2 का ट्रेलर कुछ ज्यादा ही एडिक्टिव है। मैं खुद ही कम से कम 50 बार देख चुका हूँ एंड अभी भी मेरा पेट पूरा नहीं भरा है। एक हिंदी फिल्म के लिए ऐसी हाइप, ऐसा क्रेज मैंने पहले नहीं देखा। एंड फिल्म को लेकर ऑडियंस की क्रेविंग इतनी ज्यादा है कि प्रीव्यू शोज की एडवांस बुकिंग 10 करोड़ पहुंच चुकी है एंड वर्ल्ड वाइड 30 करोड़ की एडवांस बुकिंग हो चुकी है। इंडिया में अभी भी इसकी फुल फ्लेज एडवांस सेल स्टार्ट नहीं हुई है, बट जब भी स्टार्ट होगी शायद बुक माई शो भी क्रैश हो जाए। वहीं ओवरसीज मार्केट में भी कुछ ही टेरिटरी जैसे यूएसए, यूके एंड ऑस्ट्रेलिया में एडवांस टिकट बुक हो रही है। एंड एज पर द रिपोर्ट्स, नॉर्थ अमेरिका में सिर्फ और सिर्फ प्रीमियर के लिए $700 की एडवांस सेल हो चुकी है। एंड जिस तरह बैटिंग कर रही है, इट इज क्वाइट ऑब्वियस कि ये नॉर्थ अमेरिका में बॉलीवुड की बिगेस्ट ओपनर बन सकती है एंड लॉन्ग रन में ये हाईएस्ट ग्रॉसिंग इंडियन फिल्म भी बन सकती है। नॉर्थ अमेरिका में ये रिकॉर्ड अभी बाहुबली 2 के नाम है, जिसने $22 मिलियन की कमाई की थी एंड धुरंधर 1 ने 20 मिलियन कमा डाले थे। सो इट इज वेरी मच क्लियर कि एक ब्लॉकबस्टर सीक्वल मिनिमम 25 से $30 मिलियन कमा ही लेगा। वहीं वापस इंडिया में आओ तो हाईएस्ट प्रीमियर का रिकॉर्ड पवन कल्याण की फिल्म ओजी के नाम है, जिसने 25 से 30 करोड़ कमाए थे। एंड जिस स्पीड से धुरंधर 2 चल रही है, समझ लो ये रिकॉर्ड टूटने वाला है। सिर्फ और सिर्फ प्रीमियर से ये फिल्म अभी 35 से 40 करोड़ कमा सकती है। समझ रहे हो आप? मतलब 18 की शाम 5 बजे पूरे इंडिया में इसके शोज स्टार्ट होंगे एंड अगर अक्रॉस इंडिया सारे शोज हाउसफुल रहे तो बस 5 से 12 यानी 7 घंटे में ये 50 खोखा मार सकती है। इतना तो कोई फिल्मों का लाइफ टाइम होता है, या इतना तो लाइफ टाइम होता ही नहीं है जितना ये बस 7 घंटे में कमा रही है। एंड इस वीडियो में मैं ये भी प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि धुरंधर 2 एटलीस्ट 2 दिन केवल हिंदी मार्केट में 100 करोड़ क्रॉस करेगी। फिलहाल हाईएस्ट सिंगल डे इन हिंदी मार्केट का रिकॉर्ड पुष्पा 2 के नाम है, जिसने 86 करोड़ किए थे। बट धुरंधर 2 एक सुनामी है जो सारे रिकॉर्ड्स तोड़ सकती है। एंड ये कलेक्शन देखकर अच्छा लगता है, कोई डिजर्विंग फिल्म ऐसी कमाई है, ऐसे रिकॉर्ड बना रही है। पहले पार्ट ने तकरीबन 1350 करोड़ कमाए थे एंड अगर ये किसी साउथ फिल्म का सीक्वल होता तो मैं आराम से कह सकता था ये 2000 करोड़ जा रही है। बट क्योंकि ये एक हिंदी फिल्म है, इससे 2000 करोड़ के लिए मैं 90% श्योर हूँ एंड 10% इसलिए नहीं कि क्या साउथ से इसे ब्लॉकबस्टर सपोर्ट मिल पाएगा, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल तो तेलुगु स्टेट्स में इसकी एडवांस बुकिंग बहुत खतरनाक चल रही है, लेकिन डब वर्जन से एटलीस्ट 150 से 200 करोड़ एक्सपेक्ट करना कुछ ज्यादा है, क्योंकि डब वर्जन से 200 करोड़ कमाने के लिए इसे साउथ की टायर 2 टायर 3 सिटीज को पेनिट्रेट करना होगा। केवल हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर से काम नहीं चलने वाला। एंड इसी बात को लेकर आई एम नॉट श्योर कि ये वहाँ की रीजनल फिल्मों जैसा बिजनेस कर पाएगी। वो हिंदी मार्केट की लिमिट डिसाइड करना थोड़ा मुश्किल है। धुरंधर 1 ने 900 करोड़ कमा डाले थे एंड पार्ट 2 से एटलीस्ट 1000 करोड़ तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, लेकिन 1000 करोड़ के ऊपर कितना जाएगी पता नहीं। मान लो डब वर्जन केवल 100 करोड़ ही आता है एंड ओवरसीज से 400 करोड़ आ गया। इस हालत में हिंदी वर्जन को लगभग 1400 से 1500 करोड़ का ग्रॉस करना पड़ेगा। वही क्योंकि ये फिल्म गल्फ कंट्रीज में बैन है, इसलिए 100 से 150 करोड़ का नुकसान वहां से हो गया, नहीं तो कलेक्शन और ऊपर जा सकते थे। बट धुरंधर इस धुरंधर नहीं रिलीज करना है मत करो, केवल नॉर्थ ऑडियंस से इनफ है इसे 1000 करोड़ के ऊपर ले जाने के लिए। इंडिया में इसकी एडवांस बुकिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है। रिपोर्ट्स है कि इस वेडनेसडे से फुल फ्लेज टिकट सेल शुरू हो जाएगी एंड लगभग ये भी कंफर्म है कि 19 मार्च को अक्रॉस हिंदी फिल्म्स ये सबसे ज्यादा एडवांस बुकिंग करके उतरेगी। आदित्य धर ने क्या पिक्चर बनाई है, लोग ड्यूरेशन को लेकर कंप्लेन ही नहीं कर रहे हैं। धुरंधर 1 का जब रन टाइम आया था तब कई लोगों को चिंता हो गई थी कि 3.5 घंटे की पिक्चर है, कहीं बोर ना कर दे, लेकिन धुरंधर 1 के बाद सारी चीजें बदल चुकी हैं और अब आलम ऐसा है कि धुरंधर 2 5 घंटे की भी होती तो किसी को कंप्लेन ना होती। एंड दैट्स द वीडियो गाइस। इफ यू लाइक इट, प्लीज हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब द चैनल।